हेलो गाइस, मेरा नाम है अरुण। आप देख रहे हैं ऑनलाइन जस्ट और आज मेरे पास है सोनी का SRS XB01 वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर। आगे वीडियो में करेंगे इसको अनबॉक्स। वैसे तो अभी ऑलरेडी मैं अनबॉक्स कर चुका हूँ, फिर भी एक बार दिखा दूंगा क्या क्या आपको बॉक्स कंटेंट्स मिलते हैं। बाकी बात करेंगे इसकी स्पेसिफिकेशंस की, फीचर्स की, और वीडियो को लास्ट में मिलेगा आपको मेरा ओपिनियन। जिस प्राइस में आपको सोनी का SRS XB01 वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर मिलता है, तो आपके लिए एक वैल्यू फॉर मनी स्पीकर है या फिर नहीं। तो अभी के लिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि अगली बार कोई भी लेटेस्ट वीडियो आएगा तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो कुछ इस तरह की पैकिंग में मिलता है आपको सोनी का वायरलेस स्पीकर SRS XB01 और बड़ा सा एक्स्ट्रा बेस यहाँ पर दिया हुआ है। तो हो सकता है बेस काफी अच्छा होगा। बाकी बैक साइड में आपको दिख जाते हैं कुछ की स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स, जैसे कि स्पीकर है IPX5 सर्टिफाइड वाटर रेसिस्टेंट, साथ में लॉन्ग बैटरी लाइफ मिलेगी। स्पीकर फोन की तरह काम करेगा आपका स्पीकर। माइक्रो USB के थ्रू आप चार्ज कर सकते हैं। बाकी MRP दिया हुआ है 2990 रुपए, लेकिन आपको करीब 2000 रुपए के आसपास फ्लिपकार्ट से मिल जाता है। बेस्ट बाय लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, जहां से डायरेक्टली जाकर आप बाय कर सकते हैं। अभी के लिए पैकिंग को अनपैक कर लिया है, तो इस कार्डबोर्ड के ऊपर दिए हुए हैं कुछ इंस्ट्रक्शंस किस तरह से आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं, और बैटरी बैकअप मिल जाएगा आपको 6 आवर का। नेक्स्ट आपको एक रेफरेंस गाइड और एक सेटअप गाइड मिल जाती है, जिसके जरिए आप देख सकते हैं कैसे आप इसको सेट कर सकते हैं, और मुझे ये लगता है इसकी आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। इसको रखते हैं साइड में। नेक्स्ट आपको एक माइक्रो USB चार्जिंग केबल और एक हैंड स्ट्रैप मिल जाता है ऑरेंज कलर का। बिकॉज ऑफ मेरे पास है रेड कलर वाला वेरिएंट, अगर आप चाहें तो ब्लैक, ग्रे, ब्लू, ग्रीन, येलो जो भी चाहे वो वाला सिलेक्ट कर सकते हैं। सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। बाकी फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो सामने की तरफ डिफरेंट कलर का शेड दिया हुआ है जो ग्रिल है उसके ऊपर। बाकी एक नोटिफिकेशन LED आपको दिख रही है ब्लू कलर की, और स्पीकर के टॉप पर आपको रबराइज्ड कंट्रोल बटन दिए हुए हैं। इसके अलावा पूरा जो स्पीकर है प्लास्टिक का बना हुआ है, और एक अलग सा टेक्सचर पूरे स्पीकर पर आपको देखने को मिलेगा जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। साइड में आपको सोनी की ब्रांडिंग। बाकी स्पीकर काफ़ी कॉम्पैक्ट है और जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। बाकी स्पीकर के टॉप पर आपको कंट्रोल बटन्स दिए गए हैं, जहां पर कि आप प्ले पॉज वाले बटन को प्रेस करेंगे तो सॉन्ग पॉज हो जाएगा, और वापस से प्रेस करेंगे तो प्ले हो जाएगा। और इसी बटन के जरिए आप कॉल पिक कर सकते हैं, कट भी कर सकते हैं, और वॉल्यूम माइनस को दबाकर रखेंगे तो वॉल्यूम माइनस हो जाएगा, प्लस को दबाकर रखेंगे तो प्लस हो जाएगा। बाकी जो प्ले पॉज वाला बटन है, इसको 2 बार प्रेस करेंगे तो सॉन्ग नेक्स्ट हो जाएगा, और 3 बार प्रेस करेंगे तो आपका प्रीवियस सॉन्ग वापस से प्ले हो जाएगा। बाकी स्पीकर के बॉटम में आपको कुछ डिटेल्स दिए हुए हैं, जैसे कि मॉडल नंबर, और इसके अलावा DC 5 वोल्ट 0.5 एम्पियर के चार्जर से आप इसको चार्ज कर सकते हैं, और 0 to 100 चार्ज करने में 3 आवर्स लग जाते हैं, और 6 आवर्स का प्लेबैक टाइम आपको मिल जाता है। बाकी स्पीकर के नीचे जो ये स्टैंड दिए हुए हैं ये प्लास्टिक के हैं, तो किसी काम के हैं नहीं। रबर के होते तो शायद अच्छी ग्रिप आपको मिल जाती। बाकी स्पीकर के एक साइड में ये रबर का कैप मिलता है, इसके अंदर से आपको मिलता है एक 3.5 mm वाला ऑडियो इनपुट पोर्ट, एक रीसेट होल, साथ में DC इनपुट 5 वोल्ट का माइक्रो USB चार्जिंग पोर्ट। बाकी स्पीकर वाटर रेसिस्टेंट भी है, तो यहाँ पर कैप की क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी गई है। बाकी स्पीकर के पीछे कुछ भी नहीं है, और यहाँ पर 2 होल दिए गए हैं। इसके अंदर से आप अपने हैंड स्ट्रैप को बड़े आसानी से यहाँ पर फंसा सकते हैं। कुछ पुराने स्टाइल का है, लेकिन ये काफ़ी यूज़फुल हो सकता है आपके लिए। आप अपने बैकपैक वगैरह में कहीं भी इसको लटका कर ले जा सकते हैं। तो अभी के लिए मैं सेटअप करके दिखा देता हूँ आपको अपने मोबाइल फ़ोन के साथ में। तो यहाँ पर पावर ऑन किया और LED ने ब्लिंक करना शुरू कर दिया है। बाकी पावर बटन को होल्ड कर रखेंगे तो आपका पेयरिंग मोड में चला जाता है स्पीकर, और सिंपली आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सर्च करना है SRS XB01, आपको दिख जाएगा, सिलेक्ट कर दीजिएगा, कनेक्ट हो जाएगा। बाकी स्पीकर के अंदर आपको मिलता है एक फुल रेंज मोनो स्पीकर 37.5 mm का। टोटल वेट है स्पीकर का 160 ग्राम, और ब्लूटूथ का वर्जन है 4.1, जो कि अप्रॉक्स 10 मीटर्स तक काफ़ी अच्छे से काम करता है। बाकी अभी के लिए आप सुनिएगा इसका साउंड आउटपुट, अपने ईयरफोन्स का इस्तेमाल कीजिएगा बेटर एक्सपीरियंस के लिए। Can I be your superhero? चेक कर लेते हैं IPX5 वाटर रेसिस्टेंट स्पीकर है आपका, कैसे काम करता है। तो छोटा सा वाटर टेस्ट, और इसके लिए एक लाइक तो कर ही दीजिएगा।
ऑलमोस्ट जो स्पीकर है पूरा का पूरा भीग चुका है और थोड़ा सा यहाँ पर जो साउंड आउटपुट है अभी के लिए कम हो गया है। थोड़ा सा अभी मैं इसको हिला देता हूँ और जो पानी अंदर की तरफ भर गया है इसको निकाल देता हूँ, फिर देखते हैं साउंड आउटपुट सही होता है या फिर नहीं। It's the first time. देर बाद जब स्पीकर कम्प्लीटली ड्राई हो गया तो जो ऑडियो आउटपुट है पहले की तरह ऑलमोस्ट सेम हो गया और स्पीकर से काफ़ी अच्छा बेस मिलता है और जो बेस आउटपुट है वो स्पीकर के पीछे की तरफ दिया हुआ है। अब मैं बात करूं अपने ओपिनियन की इस स्पीकर के बारे में, तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। बाकी ऑडियो आउटपुट की बात करें तो कहीं भी फ्लिपकार्ट पर या फिर सोनी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर इस स्पीकर के ऑडियो आउटपुट के वॉटेज के बारे में नहीं बताया कि कितने वॉटेज का आपको ऑडियो आउटपुट मिल जाता है। फिर भी जो ऑडियो आउटपुट आपको मिलता है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, वोकल्स वगैरह काफ़ी क्लियर रहते हैं। ओवरऑल जो ऑडियो आउटपुट है काफ़ी बैलेंस्ड आपको सुनने को मिल जाता है। बेस की बात करूँ तो इस प्राइस रेंज में JBL के भी कई सारे स्पीकर्स आपको देखने को मिलते हैं, उनके कंपेरिजन में इसका जो बेस है मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। बाकी कनेक्टिविटी की बात करें तो ब्लूटूथ 4.1 का सपोर्ट मिल जाता है, तो कनेक्टिविटी भी काफ़ी अच्छी आपको मिल जाती है। बैटरी की बात करें तो स्पीकर के अंदर आपको 800 mAh की बैटरी मिल जाती है, जिसको आप फुल चार्ज कर सकते हैं 0 से 100% 3 आवर्स में, और फुल चार्ज करने के बाद लगातार आप इसको 6 घंटे तक इस्तेमाल कर सकते हैं। और करीब मुझे भी 5 से 6 घंटे का बैटरी बैकअप मिल गया करीब 70-80% के वॉल्यूम पर। बाकी ओवरऑल आपको ये स्पीकर फ्लिपकार्ट से करीब 2000 रुपए के आसपास मिल जाता है और इस प्राइस में ये एक वैल्यू फॉर मनी स्पीकर है, जरूर से आप खरीद सकते हैं। एक बार कोई सेल या डिस्काउंट वगैरह चल रहे हैं तो आपको 1700-1800 रुपए के आसपास मिल सकता है, तो आप जरूर से इसको खरीद लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने बेस्ट बाय लिंक दिए हुए हैं, तो आप जाकर चेक कर सकते हैं अभी के लिए क्या प्राइस चल रहा है और डायरेक्टली बाय भी कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि अगली बार कोई भी लेटेस्ट वीडियो आएगा तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अभी के लिए अगर आप चाहें तो इधर आई बटन में मैंने कई सारे वीडियोस दिए हुए हैं ब्लूटूथ स्पीकर्स के बारे में, तो आप चाहें तो जाकर देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।